हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। चलो चलो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, आपको इतने अच्छे ही वीडियो मिलेंगे। ये देखो, और वीडियो को लाइक भी कर देना। देखो ये बेबी है हमारा, देखो यहाँ बैठा है। अरे ये तो एक ट्रक भी लाई हुई है। देखो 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 इसके अंदर क्या है, इसके अंदर ड्राइवर बस आप भी है। वाह वाह, इसके अंदर तो हमारे ड्राइवर साहब भी आए हुए। बेबी तुम किसका वेट कर रही हो? ये मम्मी का वेट कर रही हो। अच्छा, आप मम्मी का वेट कर रहे हो। वाह, ये देखो, अरे ये तो ट्रेन के पास खड़ी है। यहाँ तो अभी ट्रेन आने वाली है। अरे देखो वहाँ भी एक दूसरी पटरी है, पर वहाँ तो ट्रेन है नहीं। अरे वाह, देखो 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 देखो, ये तो दूसरी ट्रेन की पटरी, वहाँ तो कोई ट्रेन है नहीं, लगता है इसी पटरी पे आएगी। वाह, देखो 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 आ रही है, देखो आई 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 आई। रुक जाओ ट्रेन। इसमें तो ट्रेन, इसमें तो बेबी की मम्मी आने वाली है और बहुत सारा साथ में स्नैक्स लाने वाली है और खिलौने भी लेने वाली है, लेके आने वाली है। वाह, चलो चलो बेबी, आपकी मम्मी शायद इस ट्रेन में आ गई है। चलो चलो, बेबी की मम्मी आ गई। वाह, देखो बेबी को गले लगा रही है। वाह, मम्मी मम्मी आप क्या लाई हो हमारे लिए? अरे बेटा, हम आपके लिए बहुत सारे स्नैक्स लाए हैं। तो मम्मी दो ना, रुको हम अभी निकाल के देते हैं। अरे वाह, देखो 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 देखो, ये बेबी की मम्मी तो कितना सारा स्नैक्स लाई है। वाह, पार्ले जी भी है, जिम जम भी है, लिटिल हार्ट भी है, वेफर भी है, चॉकलेट भी है। वाह, अरे इसमें तो 5 स्टार चॉकलेट भी है। वाह, थैंक यू मम्मी। चलो चलो चलो, अब इसको हम ट्रक में लोड करवा देते हैं। चलो चलो, ये तो पूरा बहुत सारा सामान है, इसको तो बेबी नहीं उठा सकेगी, इसलिए ट्रक लाए हैं हम। और इसको, ये मम्मी है ना, बेबी को लेके आएगी। हम ये पूरा सामान लेके हम बेबी के घर पहुंचाते हैं। वाह, देखो देखो इसमें ड्राइवर साहब भी है। और ड्राइवर साहब भाई, जाग रहे हो, सो गए? वाह, देखो देखो, जाग रहे जाग रहे जाग रहे जाग रहे। अरे वाह, ये ट्रेन, अरे यहाँ तो एक और ट्रेन भी है। चलो चलो इसको चालू करके देखते हैं इसमें क्या होता है। वाह, इसको चालू करके देखते हैं इसमें क्या होता है। देखो देखो, ये तो रेलवे का इंजन है। देखो देखो कितना मस्त घूम रहा है। देखो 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 देखो, वाह, देखो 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 कितना मस्त घूम रहा है। देखो देखो, वाह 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 वाह। अरे रेलवे का इंजन, तुम अभी बंद हो जाओ। चलो चलो, इस इंजन को हमने बंद कर दिया। चलो चलो, ये पूरा सामान ट्रक में लोड करवा देते हैं, और घर पे और भी बच्चे हैं, उसको भी देना है। वाह, चलो चलो चलो, ये पूरा सामान हम लोड करवा देते हैं इसमें। बेबी मम्मी तुम यहाँ बैठो इसके पास, हम ये पूरा सामान लोड करवा के आपके घर लेके जाते हैं। वाह, देखो देखो देखो, हम पूरा सामान लोड कर देते हैं इसमें। वाह, देखो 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 देखो, ये चॉकलेट भी है इसमें। वाह वाह, ये पूरा सामान लोड हो गया ट्रक में। देखो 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 बच्चों, चलो चलो हम इस ट्रक को मम्मी के घर लेके जाते हैं। वाह, मम्मी और बेबी अपने आप आ जाएगी अपने घर पे। ये अभी दूसरे रिक्शा में आ जाएगी। अभी हम इसको ट्रक को मम्मी इसके घर लेके जाते हैं। वाह, देखो देखो देखो, चलो चलो। अरे गिर गया गिर गया गिर गया, ये भाई गिर गया। चलो चलो, अरे ड्राइवर साहब धीरे चलाओ धीरे चलाओ। चलो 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 चलो, आ गया आ गया आ गया, घर आ गया घर आ गया घर आ गया घर आ गया घर आ गया। अरे ये तो बेबी का घर है। वाह, बेबी कहाँ है? आ रही अभी आ रही है बेबी, आ रही आ रही बेबी। अरे आ गए बेबी। अरे बेबी की मम्मी भी आ गई। कहाँ है बेबी की मम्मी? ये रहा, देखो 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 पास। अरे गिर गए मम्मी जी, आप गिर मत जाओ। देखो देखो ये कितने क्यूट है, देखो देखो ये कितने क्यूट है। चलो चलो, हम इसको सामान को इसमें से अनलोड करेंगे। चलो बेबी, तुम क्या कर रखोगे? तुम ये चॉकलेट खाओ, तुम छोटे छोटे बेबी हो तो चॉकलेट खाओ। तुम वेफर नहीं खा पाओगे, चलो तुम बिस्किट खाओ। और ये एक चॉकलेट अपनी मम्मी को देना। वाह, चलो चलो आगे चलते हैं। और क्या है? अरे ये तो स्कूटर वाले भैया है, चलो तुम भी एक पार्ले जी खाओ। चलो चलो, अरे वाह, ये तो कितना क्यूट है। चलो तुम ओरियो खाओ।
चलो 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 आगे चलते। अरे वाह, ये देखो कितना क्यूट बेबी है। चलो तुम वेफर खाओ। चलो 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 चलो। अरे ये तो छोटा छोटा बेबी है, इसको क्या देंगे? इसको हम लिटिल हार्ट देंगे। वाह, तुम ये खा लो। चलो चलो अब। अरे ये तो गुस्से में आ गया, इसको कुछ दिया नहीं तो बाप रे। चलो चलो तुम गुस्सा गुस्सा मत करो बेबी, तुम ये जिम जम खाओ। चलो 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 तुम ये जिम जम खाओ। अरे अरे हम इसको दे रहे हैं। अरे बेबी की रोने की क्यों आवाज़ आ रही है? अरे बेबी क्या हुआ? अरे इसका चॉकलेट कहाँ गया? मम्मी का भी चॉकलेट कहाँ गया? अरे इसका चॉकलेट कहाँ गया? अरे बाप रे, कहाँ गया? अरे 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 अरे, ये तो डियर है। अरे ये तो जिब्रा है। ये दोनों इसकी चॉकलेट लेके जा रहे हैं। अरे रुक जाओ वरना हम तुम्हें गन मार देंगे। अरे बेबी तुम्हारी गन कहाँ गई? चलो निकालो इसको मारेंगे हम। बेबी जल्दी दिखाओ अपनी गन कहाँ है? अरे ये तो चॉकलेट लेके जा रहे हैं आपकी। देखो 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 देखो। चलो चलो। अरे मेरी गन घर के ऊपर है। अरे इसकी गन तो घर के ऊपर है। अरे वाह, देखो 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 कितनी प्यारी गन है। चलो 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 हम इससे हम इसको मारेंगे। वाह, ये गिर गया दोनों गिर गए। वाह देखो देखो। चलो बेबी, ये आपकी चॉकलेट है, ये आपके मम्मी की है। चलो तुम दोनों खा लेना, ठीक है? चलो अब इसको क्या करेंगे? इसको तो हमें जंगल में छोड़ने जाना पड़ेगा। चलो चलो टक को बुलाओ। अरे वो टक वाले, आ जाओ। चलो इसको हम जंगल में छोड़ने जाएंगे। आगे टक है। चलो चलो इसको इसमें लोड कर दो। चलो टक वाले भैया, इसको जंगल में छोड़ के आना। जाओ। चलो बच्चों जल्दी से लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो। चलो बाय बाय बच्चों।